Hello students, good morning. Myself Raju Sharma and I am going to teach you English in 11th standard. How are you? I hope all are you fine there. Today we will do our first chapter from Hornbill book, The Portrait of a Lady. The Portrait of a Lady. Before start of the chapter, I want to introduce you with your syllabus. In 11th standard, we have two textbooks. One is for literature and one is for supplementary reading. Our Hornbill book is for literature. And there are two sections in Hornbill book, prose and poetry. Prose and poetry. In prose section, we have eight chapters. In prose section, we have eight chapters. In poetry, we have five poems. In snapshots, which is our supplementary reading book, we also have eight chapters. We also have eight chapters. And in final exam, there will be three sections in our final exam. Section A, for reading skill, it consists 20 marks. Section B, writing and grammar skill, it consists 30 marks. And section C, which is our textual section. Section C is our textual section. It consists 30 marks. So there will be 80 marks paper in final exam. Clear it? Today we will start first chapter of our Hornbill book, The Portrait of a Lady. The Portrait of a Lady, and it's written by Khushwant Singh. So let's start our chapter. First of all, I want to introduce you with the author of the chapter, Khushwant Singh. Khushwant Singh was born on 2nd Feb 1915. He was very well known Indian author, lawyer, diplomat, journalist, literary critic and politician. His experience in the 1947 partition of India inspired him to write Train to Pakistan, which was a novel, and it was written in 1956, which became his most well-known novel. He got the award of Padma Bhushan in 1974, but he returned it due to the riot which was happened in 1984 against Sikh community. He also got second highest Indian civilian award, which is Padma Vibhushan, in 2007. He was also a member of Rajya Sabha from 1980 to 1986. He was died on March 20, 2014 at the age of 99. So let's start our chapter number 1. Actually, this is not a story. This is a real life account of how Khushwant Singh's relationship was there with his grandmother. This is what basically he had described in this small narrative. So we all have special bonds with our grandparents. We see that our grandparents may be very strict towards us, but also they are very polite and they are very sweet towards us. Sometimes they spoiled us with their extra love and extra care. And also they are very strict towards our parents. So this is what we get to know from the story of Khushwant Singh's grandmother. So let's read the chapter and I will do line by line explanation. First of all, here author said to us that my grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman. The
यहाँ पर खुशवंत सिंह हमें बताते हैं कि किसी की भी ग्रैंड मदर के जैसे उनकी ग्रैंड मदर जो है वो बहुत ही ओल्ड वुमेन है। शी हैड बीन ओल्ड एंड रिंकल्ड, रिंकल्ड मीन्स झुर्रियाँ, हैविंग लाइन्स और फोल्ड्स फॉर द 20 ईयर्स दैट आई हैड नोन हर, पिछले 20 सालों से जब से मैं उनको जानता हूँ उनका चेहरा वैसे का वैसा ही है। वो कैसे दिखती हैं? वो बहुत ही ओल्ड दिखती हैं, बूढ़ी दिखती हैं और उनके फेस पे जो है वो रिंकल्स हैं, जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हो लाइन्स हैं। पीपल सेड दैट शी हैड वंस बीन यंग एंड प्रिटी एंड हैड इवन अ हस्बैंड, बट इट वॉज वेरी हार्ड टू बिलीव। लोग क्या कहते हैं कि कभी ग्रैंड मदर जो हैं बहुत ही यंग और सुंदर थी, लेकिन इस बात पे यकीन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। हार्ड टू बिलीव, टू एक्सेप्ट समथिंग एज ट्रू, टू एक्सेप्ट समथिंग एज अ ट्रू। अब यहाँ पर ऑथर हमें बताते हैं कि कभी उनके ग्रैंडफादर भी थे, मीन्स इट मीन्स अभी उनके ग्रैंडफादर की जो है वो डेथ हो चुकी है। माई ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट, हेयर यू कैन सी द पोर्ट्रेट, द पिक्चर ऑफ अ खुशवंत सिंह ग्रैंडफादर। माई ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट हंग अबव द मेंटल पीस इन द ड्राइंग रूम। मेंटल पीस क्या होता है? फायर प्लेस, सी हेयर फायर प्लेस, जिसके ऊपर एक शेल्फ बनी हुई है और उसके ऊपर क्या है, ऑथर के ग्रैंडफादर की पिक्चर जो है वो लगी हुई है। ही वोर अ बिग टर्बन एंड लूज फिटिंग क्लोथ, उन्होंने बहुत बड़ी पगड़ी बांधी हुई है और उनके कपड़े जो हैं वो लूज फिटिंग हैं। हिज लॉन्ग वाइट बियर्ड कवर द बेस्ट पार्ट ऑफ हिज चेस्ट। अब वो क्या बता रहे हैं कि दादाजी की जो दाढ़ी है उसने उनकी चेस्ट को पूरी तरह से कवर किया हुआ है। एंड ही लुक एटलीस्ट 100 ईयर्स ओल्ड, और वो क्या दिखाई दे रहे हैं हमें कि जैसे उनकी एज जो है वो 100 ईयर्स हो। ही डिड नॉट लुक द सॉर्ट ऑफ पर्सन, सॉर्ट मीन्स टाइप, वो ऐसे पर्सन लग ही नहीं रहे कि उनके वुड हैव अ वाइफ और चिल्ड्रन, कि कभी उनके बच्चे और उनकी वाइफ भी होंगी, बल्कि बट ही लुक एज इफ ही कुड ओनली हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ ग्रैंड चिल्ड्रन, लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ मैनी, ऐसा लग रहा है कि जैसे उनके बहुत सारे ग्रैंड चिल्ड्रन हों, क्योंकि दादाजी की एज जो है वो उस पिक्चर में हमें कितनी लग रही है, एटलीस्ट कम से कम 100 ईयर्स। एज फॉर माई ग्रैंड मदर, हेयर ही स्टार्ट टू डिस्क्राइब हिज ग्रैंड मदर, एज फॉर माई ग्रैंड मदर बींग यंग एंड प्रिटी द थॉट वॉज ऑलमोस्ट रिवॉल्टिंग, रिवॉल्टिंग मीन्स इट वॉज वेरी हार्ड टू बिलीव, इट वॉज वेरी हार्ड फॉर द ऑथर टू बिलीव, किसी बात पे यकीन करना मुश्किल हो तब रिवॉल्टिंग। तो खुशवंत सिंह हमें बताते हैं कि जब भी मैं ये सोचता हूँ कि मेरी दादी कभी यंग और बहुत सुंदर होंगी तो उस पर मुझे यकीन करना बहुत कठिन होता है, मुश्किल होता है। शी ऑफन टोल्ड अस ऑफ द गेम शी यूज टू प्ले एज अ चाइल्ड। मैं 20 साल से मेरी दादी को जानता हूँ, वो हमेशा हमें जैसे हमारे ग्रैंड पेरेंट्स अपने टाइम की कहानियाँ हमें सुनाते हैं, वैसे ही दादी भी जो है हमें कहानियाँ सुनाती थी और वो हमें बताती थी कि वो कौन कौन से गेम्स जो हैं वो खेलते थे जब वो छोटे बच्चे थे। तो जब भी मैं सोचता हूँ कि दादी कभी यंग होंगी, वो खेलती भी होंगी, तो इस बात पे यकीन करना बहुत मुश्किल होता है। दैट सीम क्वाइट एब्सर्ड, एब्सर्ड मीन्स इलॉजिकल एंड अनडिग्निफाइड, डिसरिस्पेक्टफुल, अनडिग्निफाइड मीन्स डिसरिस्पेक्टफुल ऑन हर पार्ट, एंड वी ट्रीटेड इट लाइक द फेबल्स, फेबल्स मीन्स फिक्टिशियस स्टोरीज विद अ मॉरल टीचिंग, फिक्टिशियस स्टोरी विद अ मॉरल टीचिंग। अब यहाँ पर हमें खुशवंत सिंह बताते हैं कि दादी हमें जो कहानियाँ सुनाती थी उसमें कोई लॉजिक नहीं होता था, वो हमें ऐसी कहानियाँ सुनाती थी जो हम जिस पे हम
यकीन ना कर पाए। वो हमें फेबल्स सुनाती थी, फेबल्स मीन्स मैंने आपको बताया फिक्टिशियस स्टोरी, ऐसी कहानियाँ जिसमें कोई ना कोई मॉरल टीचिंग्स ज़रूर हों, जैसे कि हमारे ग्रैंड पेरेंट्स आज भी हमें सुनाते हैं। ओल्ड स्टोरीज, फेबल्स मीन्स ओल्ड स्टोरीज विच हैव अ मॉरल टीचिंग। ऑफ द प्रोफेट्स, प्रोफेट्स मीन्स सेंट, द पर्सन हु गिव द मैसेज ऑफ गॉड, संत महात्मा जिनको बोलते हैं। तो मॉरल स्टोरीज किन की होती थी? संत महात्मा की, जो अच्छे लोग होते थे जिससे हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता था। तो प्रोफेट्स मीन्स सेंट्स, संत महात्मा। शी हैड ऑलवेज बेंट, शॉर्ट फैट एंड स्लाइटली बेंट। अब यहाँ पर खुशवंत सिंह हमें बताते हैं कि दादी जो है वो कैसे दिखती थी। दादी जो है उनकी हाइट जो है बहुत ज़्यादा नहीं थी, उनकी हाइट शॉर्ट थी, वो थोड़े मोटे थे और वो हमेशा आगे की तरफ झुककर चलते थे, जैसे कि अक्सर ही ओल्ड एज में लोग चलते हैं। हर फेस वॉज अ क्रिस क्रॉस, क्रिस क्रॉस मैन अ पैटर्न ऑफ इंटरसेक्टिंग स्ट्रेट लाइन्स। यहाँ पर आप देख रहे हो रिंकल्स के जैसे कि उनके चेहरे पर जो है वो लाइंस बनी हुई थी, ऑफ रिंकल्स रनिंग फ्रॉम एवरीवेयर टू एवरीवेयर, और वो लाइंस जो थी वो हर तरफ जा रही थी, स्टार्ट फ्रॉम एवरीवेयर टू एवरीवेयर, मतलब उनके पूरे चेहरे पर जो थे वो लाइंस बनी हुई थी, रिंकल्स बनी हुई थी, क्योंकि उनकी एज जो है, दादी की एज जो है बहुत ज़्यादा थी। नो वी सर्टेन, सर्टेन मीन्स श्योर, शी हैड ऑलवेज बीन एज वी हैड नोन हर। हम श्योर थे, मैं जब से उनको जानता था उनकी एज जो है वह उतनी ही मुझे दिखाई दे रही थी, वो मुझे कभी नहीं लगा कि वो बूढ़े हो रहे हैं। मैं तो जब से उनको जानता था तब से उनकी एज वही थी। शी वॉज ओल्ड, सो टेरिबली ओल्ड दैट शी कुड नॉट हैव ग्रोन ओल्डर। वो बूढ़ी थी, इतनी ज़्यादा बूढ़ी थी कि इससे ज़्यादा वो बूढ़ी नहीं हो सकती थी। कुड नॉट हैव ग्रोन ओल्डर, वो इससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। एंड हैड स्टेड एट द सेम एज फॉर 20 ईयर्स, और ऐसा लग रहा था कि वो अपनी उसी एज पे रुक गए हों, क्योंकि उनकी एज बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। मैं तो 20 साल से उनको जानता था, तो उनकी एज मुझे एक ही जगह पर रुकी हुई दिखाई दे रही थी, उनमें कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आए थे पिछले 20 साल से जब से मैं उनको जानता था। शी कुड नेवर हैव बीन प्रिटी बट शी ऑलवेज ब्यूटीफुल। तो यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं होना है, बताया गया है ना, शी कुड नेवर हैव बीन प्रिटी बट शी वॉज ऑलवेज ब्यूटीफुल। तो प्रिटी यहाँ पर जो है वो हमारी बाहरी लुक, आउटर लुक से लिया गया है, और ब्यूटीफुल जो है यहाँ पर इंटरनल लुक से लिया गया है। तो दोनों वर्ड में जो है वो डिफरेंस है। तो खुशवंत सिंह हमें बताते हैं कि दादी जो है भले ही दिखने में सुंदर नहीं थी, पर अंदर से वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, उनका नेचर जो है वो बहुत अच्छा था। तो वो हमेशा ही मेरे लिए एक बहुत अच्छी पर्सन थी। शी हॉबल्ड, हॉबल्ड मीन्स वॉक लाइक अ लेम पर्सन, वॉक इन एन ऑकवर्ड वे, जैसे कि अजीब तरीके से चलना। अबाउट द हाउस इन स्पॉटलेस, स्पॉटलेस मीन्स शी वोर क्लीन वाइट कलर्ड ड्रेस, जिस पे कोई भी दाग नहीं होता था। स्पॉटलेस मीन्स जिस पे कोई भी दाग ना हो, विदाउट एनी स्पॉट। तो यहाँ पर हमें बताया गया कि दादी जी जो है वो बिल्कुल एक अजीब तरीके से चलती थी, आगे की तरफ झुककर, और बहुत तेज वो नहीं चलते थे। वो हमेशा एक वाइट कलर की ड्रेस पहनकर रखते थे, क्योंकि अभी खुशवंत सिंह के दादाजी जो हैं उनकी डेथ हो चुकी है, तो जैसे हमारे यहाँ ट्रेडिशन है कि जो विडोज़ होती हैं वो हमेशा वाइट कलर की ड्रेस पहनकर रखती हैं, तो इसी तरह से दादी भी जो है वो हमेशा वाइट कलर की, जिस पे कोई भी दाग धब्बा नहीं था, ऐसी ड्रेस पहनकर रखती थी। वाइट विद वन हैंड रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट, एक हाथ जो है उनका कहाँ पर होता था, अपनी पीठ के ऊपर, टू बैलेंस हर स्टूप, स्टूप बेंड वंस बॉडी फॉरवर्ड, आगे की तरफ झुका हुआ होना, दैट इज कॉल्ड स्टूप, बेंट ऑफ अ बॉडी।
दादी जो हैं एक हाथ अपना पीठ पे रखती थी और आगे की तरफ झुककर चलती थी ताकि वो अपना बैलेंस कर पाएं, अपनी बॉडी को बैलेंस कर पाएं। एंड द अदर टेलिंग द बीट्स ऑफ प्रोसरी अ स्ट्रिंग। व्हाट इज रोसरी? रोसरी अ स्ट्रिंग ऑफ बीट्स फॉर कीपिंग काउंट ऑफ नंबर ऑफ चैंट मेड ऑफ अ रिलीजियस प्रेयर। हम अक्सर देखते हैं दादी जी अपना एक हाथ अपने पीठ पे रखती थी और दूसरे हाथ में वो एक लकड़ी पकड़ कर रखती थी और उस हाथ में क्या होता था, एक माला होती थी। बीट्स ऑफ रोसरी मनकों की माला, जो अक्सर ही लोग जब पूजा पाठ करते हैं, जब मंत्र उच्चारण करते हैं, अपने हाथ पे रखते हैं, वो बीट्स ऑफ रोसरी। हर सिल्वर लॉक्स हेयर, लॉक्स मीन्स हेयर, हमारे बाल वर स्कैटर्ड, स्कैटर्ड मीन्स डिसऑर्गेनाइज्ड, जो एकदम से ऑर्गेनाइज्ड अच्छे से बंधे हुए ना हों, अनटाइटली नॉट नीट। ओवर हर पेल पकर्ड फेस एंड हर लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव इन इनऑडिबल प्रेयर। तो लॉक्स हेयर, हेयर बाल हमारे स्कैटर्ड डिसऑर्गेनाइज्ड, उनके बाल जो हैं वो कैसे थे, सिल्वर के जैसे वाइट वाइट थे, वाइट कलर के उनके बाल थे और वो डिसऑर्गेनाइज्ड होते थे, पूरी तरह से ऑर्गेनाइज नहीं होते थे, अनटाइटली ना ही बहुत ज़्यादा क्लीन और नीट होते थे, क्लीन तो होते थे लेकिन नीट अच्छे से बंधे हुए टाई किए हुए हैं नहीं होते थे। ओवर हर पेल, पेल मतलब कलर फेड हो जाना, कलर फीका पड़ जाना, फेडेड कलर जिसको हम बोलते हैं, या पीला कलर, उनके चेहरे का रंग जो था वो इतना वाइट नहीं था। एंड पकर्ड फेस, पकर्ड मीन्स फेस मीन्स, यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो लोग जिनकी एज हो जाती है उनका फेस जो है वो थोड़ा आगे की तरफ निकल जाता है, स्पेशली उनके लिप्स जो है वो थोड़ा इकट्ठे होना शुरू हो सकते हैं, दैट इज कॉल्ड पकर्ड फेस। एंड हर लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव इन इनऑडिबल, इनऑडिबल मीन्स अनेबल टू हेयर टू अदर पर्सन, दूसरों के लिए जो आवाज़ सुनाई ना दे, वो हमेशा कॉन्स्टेंटली मीन्स रेगुलरली हमेशा ही वो जो है वो प्रेयर करती रहती थी जो दूसरों को सुनाई नहीं देती थी। यस शी वॉज ब्यूटिफुल, हाँ वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी, दादी माँ जो हैं बहुत ज़्यादा सुंदर थी। शी वॉज लाइक द विंटर लैंडस्केप इन द माउंटेन्स, वो कैसे दिखाई देती थी, जैसे विंटर लैंडस्केप हो, विंटर लैंडस्केप ऑन द माउंटेन, कहाँ पर लैंडस्केप साइट है ना, दृश्य जिसको हम बोलते हैं, जो पहाड़ों पर होता है, कब होता है, विंटर में, और क्या होता है, चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ होती है जो हमें एक बहुत अच्छा सुकून देती है, शांति देती है हमारे मन को। एंड एक्सपेंस ऑफ प्योर वाइट सेरेनिटी, सेरेनिटी वाइट, प्योर वाइट सेरेनिटी मीन्स द स्टेट ऑफ बीइंग पीसफुल एंड काम, ब्रीथिंग पीस एंड कंटेंटमेंट। तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि दादी दिखने में कैसी थी, बहुत अच्छी थी, भले ही ना उनका चेहरा उतना अच्छा ना हो लेकिन वो अंदर से बहुत सुंदर थी, ऐसा लगता था कि हम उन्हें नहीं एक लैंडस्केप देख रहे हैं माउंटेन के ऊपर विंटर सीजन में, और उनके चेहरे पर एक वाइट सेरेनिटी, एक शांति थी उनके चेहरे पे जो फैली हुई थी, ऐसा लग रहा था ब्रीथिंग पीस एंड कंटेंटमेंट, कि जैसे हम लोग जो हैं वो एकदम शांति में आ गए हैं। तो दादी बहुत ही अच्छी अंदर से स्ट्रांग थी, वो बहुत कूल थी, काम थी, वो हर चीज़ को बहुत अच्छे से डील करती थी। माय ग्रैंड मदर एंड आई आर गुड फ्रेंड्स, मैं और मेरी ग्रैंड मदर जो हैं वो बहुत अच्छे फ्रेंड थे। My parents left me with her when they went to live in the city and we were constantly मतलब regularly together। मेरे parents जो हैं वो city में चले गए थे settled होने के लिए,
और मुझे जो है बचपन में अपनी दादी के पास छोड़ गए थे। तब से हम लोग जो है दादी और मैं जो है वो साथ में रहते थे। ही यूज्ड टू वेक मी अप इन द मॉर्निंग एंड गेट मी रेडी फॉर स्कूल। दादी जो है वो मुझे सुबह उठाती थी और स्कूल के लिए तैयार करके स्कूल में छोड़ने के लिए मेरे साथ ही वो आते थे। शी सेट हर मॉर्निंग प्रेयर इन अ मोनोटोनियस सिंग सॉन्ग। मोनोटोनियस क्या होता है? डल। मोनोटोनियस मीन्स डल। सिंग सॉन्ग रेगुलर सिंगिंग। व्हाइल शी बाथ एंड ड्रेस मी। दादी माँ हमेशा ही एक प्रेयर करती रहती थी। वो प्रेयर जो है मुझे अच्छी नहीं लगती थी, मैं प्रेयर को नहीं सुनता था, लेकिन दादी की आवाज़ जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगती थी। जब भी वो मुझे नहलाते थे, जब भी मुझे वो स्कूल के लिए तैयार करते थे, वो हमेशा ही प्रेयर जो है वो गाते रहते थे। ड्रेस मी इन द होप दैट आई वुड लिसन। उनको लगता था कि मैं उनकी प्रेयर सुन रहा हूँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। तो बच्चों को प्रेयर सुनना, प्रेयर करना कहाँ अच्छा लगता है। एंड गेट टू नो इट बाई हर्ट। दादी को लगता था कि मैं प्रेयर सुन रहा हूँ और उसको मैं लर्न कर रहा हूँ, और मैं एक दिन वो पूरी प्रेयर जो है वो लर्न कर लूँगा। आई लिसन बिकॉज आई लव हर वॉइस। मैं उनकी आवाज़ को सुनता था क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ जो है बहुत अच्छी लगती थी। लेकिन वो क्या गुनगुना रही हैं, वो प्रेयर में क्या बोल रही हैं, वो मुझे मैं उस पर ध्यान नहीं देता था। मैं तो सिर्फ उनकी आवाज़ सुनता था। बट नेवर बॉदर टू लर्न इट। बॉदर मीन्स टू बी कंसर्न, ध्यान देना। यहाँ पर वो कभी भी ध्यान, नेवर बॉदर्ड, मैं कभी ध्यान देता ही नहीं था कि वो क्या बोल रही है। हाँ, उनकी आवाज़ मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन उनके वर्ड जो है मैंने कभी उस पर ध्यान नहीं दिया था। दादी को हमेशा लगता था कि मैं जैसे उनको बहुत ध्यान से सुन रहा हूँ, और एक दिन जो है वो प्रेयर जो है वो मैं लर्न कर लूँगा। देन शी वुड फैच, फैच मीन्स गेट, माई वुडन स्लेट। स्लेट यहाँ पर आप देख रहे हो स्लेट। वो क्या करती थी, मेरे लिए एक वुडन स्लेट थी, उसको वो तैयार करती थी। पहले क्योंकि नोटबुक्स नहीं होती थी, बुक्स भी बहुत कम होती थी, तो छोटे बच्चे जो है वो स्लेट लेकर ही स्कूल में जाते थे। स्लेट अ फ्लैट प्लेट ऑफ स्लेट फॉर्मली यूज फॉर राइटिंग ऑन, जिसपे हम अक्सर ही लिखा जाता है राइटिंग के लिए, जिसको यूज़ किया जाता है। बट इट वॉज अ वुडन स्लेट, वो लकड़ी की बनी हुई स्लेट थी। विच शी हैड ऑलरेडी वॉश्ड एंड प्लास्टर्ड, जिसको वो ऑलरेडी वॉश करके रखती थी और प्लास्टर करके रखती थी। कवर्ड विद अ लेयर ऑफ प्लास्टर विद येलो चौक, वो किसे प्लास्टर करती थी, येलो चौक के साथ, ताकि मैं दोबारा स्लेट को जो है वो यूज़ कर पाऊँ। अटिनी अर्धन, अर्धन मीन्स मेड ऑफ बेक्ड और फायर्ड क्ले। इंक पॉट, और वो मिट्टी की बनी हुई इंक पॉट में मुझे इंक डालकर देती थी। साथ में वो मुझे क्या देती थी, आ रेड पेन। टाई देम इन अ बंडल एंड हैंड इट टू मी, वो इन सब चीज़ों को जो है इंक पॉट आ रेड पेन इन सबको एक बंडल में बांध देती थी और वो मुझे हैंड ओवर कर देती थी। ये स्लेट है, उसके साथ वो मुझे बंडल में बांध कर मेरा पेन और इंक पॉट मुझे देती थी, और मेरे साथ ही वो स्कूल में आती थी। आफ्टर अ ब्रेकफास्ट ऑफ अ थिक स्टेल, स्टेल मीन्स नॉट फ्रेश, बासी जिसको हम बोलते हैं, थिक मतलब थोड़ी मोटी, चपाती विद अ लिटल बटर एंड अ शुगर स्प्रेड ऑन इट, वी वेंट टू स्कूल। ब्रेकफास्ट करने के बाद, और ब्रेकफास्ट हमारा हैवी होता था, कुछ चपाती हम लोग खाते थे। दादी क्या करती थी, चपाती के ऊपर क्या लगाती थी, बटर लगाती थी, शुगर लगाती थी, और वो मुझे देती थी। उसके बाद स्टेल चपाती, जो बासी रात की बनी हुई चपाती थी, वही हम लोग सुबह खाते थे, लेकिन वो बहुत टेस्टी होती थी। उसके बाद हम लोग जो है स्कूल की तरफ चले जाते थे, वी वेंट टू स्कूल। शी कैरिड सेवरल स्टेल चपाती, स्टेल ऑलरेडी आई टोल्ड यू, बासी, नो लॉन्गर फ्रेश, हार्ड और ड्राई, चपातीस विद हर फॉर द विलेज डॉग्स। दादी माँ जो है
कुछ चपाती अपने साथ कैरी करती थी। किसके लिए? जो गांव में हमें डॉग्स मिलते थे रास्ते में या मंदिर के पास। माई ग्रैंड मदर ऑलवेज वेंट टू स्कूल विद मी बिकॉज द स्कूल वॉज अटैच टू द टेम्पल। दादी माँ हमेशा मेरे साथ स्कूल आती थी क्योंकि स्कूल जो है वो मंदिर के साथ ही अटैच था, जुड़ा हुआ था। द प्राइस्ट मीन्स पुजारी टॉट अस द अल्फ़ाबेट एंड मॉर्निंग प्रेयर। पुजारी जो है वो हमें क्या सिखाते थे? वो अल्फ़ाबेट सिखाते थे और मॉर्निंग सुबह की प्रेयर करना हमें सिखाते थे। दादी माँ हमेशा ही हमारे साथ मेरे साथ स्कूल में आती थी। While the children sat in row on either side of the veranda, veranda means courtyard, जैसे कि rooms के बाहर थोड़ा passage area बना हुआ होता है which was covered, छत से जो cover किया हुआ होता है। Singing the alphabet, हम बच्चे जो हैं lines में बैठते थे veranda में, passage में बैठते थे और साथ में वो alphabets जो है वो हम सिंग करते थे, गाते थे। और द प्रेयर इन अ कोर्स, कोर्स मीन्स साथ में गाना, सब लोगों का एक साथ में समूह में गान जिसको बोलते हैं। माई ग्रैंड मदर सेट इनसाइड रीडिंग द स्क्रिप्चर, स्क्रिप्चर है सेक्रेड राइटिंग ऑफ आवर रिलीजन, रिलीजन होली बुक्स जिसको हम बोलते हैं सेक्रेड स्क्रिप्चर। दादी माँ जो हैं मंदिर के अंदर बैठकर पढ़ती थी और हम बरांडा में बैठकर रीडिंग करते थे। हम साथ में अल्फ़ाबेट्स और मॉर्निंग प्रेयर जो है वो हमेशा साथ में गाते थे सब बच्चे मिलकर। और दादी माँ जो हैं वो मंदिर के अंदर बैठकर पूजा पाठ करती थी और धार्मिक किताबें जो है वो स्क्रिप्चर्स जो है वो रीड करती थी। When we had both finished, we could walk back together. जब हम दोनों का ख़त्म हो जाता था, दादी माँ और मेरा स्कूल जब ख़त्म हो जाता था, this time the village dogs would meet us at the temple door. इस समय हमें जो है वो गांव के जो कुत्ते थे डॉग्स थे वो हमें कहाँ पर मिलते थे? टेम्पल डोर के ऊपर, मंदिर के गेट के ऊपर हमें मिलते थे क्योंकि दादी माँ अक्सर ही उनको खाना खिलाती थी। They followed us to our home, growling. Growling means making a low, guttural sound in our throat. जैसे कि अगर आप कुत्तों को कुछ खाने के लिए डालो और वो ग्रुप में हो तो वो हमेशा एक दूसरे की तरफ गुर्राते हैं, grumbling करते हैं। ऐसा ही वो डॉग्स जो है किया करते थे। And fighting with each other, वो एक दूसरे के साथ चपातीस के लिए झगड़ा करते थे। चपातीस भी थ्रियो टू देम, जो चपाती से हम उनको फेंकते थे उसके लिए वो हमेशा एक दूसरे के साथ लड़ते रहते थे। हु डॉग्स, विलेज डॉग्स। वेन माई पेरेंट्स वर कम्फर्टेबली सेटल्ड इन द सिटी, दे सेंट फॉर अस मीन्स कॉल, दे कॉल अस, बुलाना। जब मेरे पेरेंट्स जो है वो कम्फर्टेबली सेटल्ड हो गए सिटी में तो उन्होंने हमें वहाँ पर शहर में बुला लिया। दैट वॉज अ टर्निंग पॉइंट इन अवर फ्रेंडशिप, उस फ्रेंडशिप खुशवंत सिंह एंड हिज ग्रैंड मदर। तो ये एक टर्निंग पॉइंट था मेरी और दादी की फ्रेंडशिप में। ऑल दो वी शेयर द सेम रूम, भले ही हम लोग जो हैं वो एक ही रूम में रहते थे। माई ग्रैंड मदर नो लॉन्गर केम टू स्कूल विद मी, अभी मेरी दादी जो है वो मेरे साथ स्कूल में आती नहीं थी। बिकॉज आई यूज टू गो टू एन इंग्लिश स्कूल इन अ मोटर बस, क्योंकि मैं गाड़ी में जो है वो इंग्लिश स्कूल में पढ़ने के लिए जाता था। अब मैं मंदिर में पढ़ने के लिए नहीं जाता था, दादी माँ मेरे साथ नहीं होती थी। देर आर नो डॉग्स इन द स्ट्रीट्स, अब क्योंकि हम लोग शहर में आ गए थे तो वहाँ पर वो डॉग्स नहीं थे जो हमें गांव में मिलते थे, स्ट्रीट्स में मिलते थे। शी टुक टू फीडिंग स्पैरोस इन द कोर्ट यार्ड, ऑलरेडी आई टोल्ड यू कोर्ट यार्ड मीन्स पैसेज आउटसाइड रूम वरांडा ऑफ अवर सिटी हाउस, क्योंकि वहां पर गलियों में कोई कुत्ते नहीं थे इसलिए दादी माँ अब जो है वो किनको खाना खिलाती थी? स्पैरोस को, चिड़ियों को खाना खिलाती थी। कहाँ पर? इन द कोर्ट यार्ड वरांडा में ऑफ अवर सिटी हाउस। As the years rolled by means
टाइम आगे की तरफ जो प्रोसीड करता है उसे बोलते हैं टाइम रोल्ड बाय। वी सॉ लेस ऑफ ईच अदर, जैसे जैसे टाइम आके निकलता गया हमारा रिलेशनशिप भी जो है पहले जैसा नहीं रहा, अभी हम कम एक दूसरे को मिलते थे। फॉर सम टाइम, कुछ देर के लिए। शी कंटिन्यू, उन्होंने जारी रखा। टू वेक मी अप, मुझे उठाना। एंड गेट मी रेडी फॉर स्कूल, और मुझे स्कूल के लिए तैयार करना। When I came back, जब भी मैं वापस आता था। She would ask me, वो हमेशा मुझसे पूछती थी। What the teacher had taught me, आपको आपके टीचर्स ने क्या सिखाया। दादी माँ हमेशा मुझे पूछती थी कि आज तूने स्कूल में क्या पढ़ा। I would tell her English words, मैं उन्हें English words बताता था जो मैंने स्कूल में सीखे। A little things of Western science, साइंस के बारे में, स्पेशली वेस्टर्न साइंस के बारे में जो मैंने सीखा वो मैं दादी माँ को बताता था। एंड लर्निंग द लॉ ऑफ ग्रेविटी, और मैं बताता था कि मैं जो है किसके बारे में पढ़ रहा हूँ, मैं साइंस के बारे में पढ़ रहा हूँ, मैं मैथ के बारे में पढ़ रहा हूँ, मैं इंग्लिश सीख रहा हूँ, आर्किमिडीज प्रिंसिपल के बारे में पढ़ रहा हूँ, द वर्ल्ड बीइंग राउंड, दुनिया जो है वो गोल है, इस चीज़ के बारे में मैं पढ़ रहा हूँ। लेकिन इन सब से दादी माँ का कोई रिलेशन नहीं था, क्योंकि दादी माँ को ये सारी चीज़ें जो है समझ में आती नहीं थी। तो हमारा जो एक रिलेशन था वो अभी धीरे धीरे चेंज हो रहा था। दिस मेड हर अनहैप्पी, ये जो है उनको, इससे उनको बहुत दुख होता था दादी माँ को, जो मैं कि मैं स्कूल में जो भी पढ़ रहा था। शी कुड नॉट हेल्प मी विद माई लेसन्स, अब वो मेरा किसी भी तरीके से हेल्प नहीं करती थी मेरी पढ़ाई में, क्योंकि मैं जो पढ़ रहा था वो दादी माँ की समझ में नहीं आता था। शी डिड नॉट बिलीव इन द थिंग्स दे टॉट एट द इंग्लिश स्कूल, दादी माँ को जो चीज़ें इंग्लिश स्कूल में सिखाई जाती थी वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, उसमें उनका बिल्कुल भी यकीन नहीं था। डिड नॉट बिलीव एंड वॉज डिस्ट्रेस्ड, डिस्ट्रेस्ड मीन्स सफर फ्रॉम एक्सट्रीमली सॉरो और पेन। तो दादी माँ जो है वो पेन फील करती थी इन सब चीज़ों को जानकर। दैट वॉज देयर वॉज नो टीचिंग अबाउट गॉड एंड द स्क्रिप्चर, दादी माँ को ये चीज़ बहुत बुरी लगती थी कि स्कूल में जो है भगवान के बारे में कुछ भी पढ़ाया नहीं जाता है, ना ही वो रिलीजियस बुक्स, होली बुक्स जो हैं वो पढ़ाई जाती हैं स्कूल में, स्क्रिप्चर्स के बारे में कुछ भी सिखाया नहीं जाता है। वन डे आई अनाउंस्ड दैट वी वर बींग गिवन म्यूजिक लेसन्स, एक दिन मैंने दादी माँ को बताया, मैंने अनाउंस किया कि अभी हम आज से हमको म्यूजिक भी स्कूल में पढ़ाया जाएगा। शी वॉज वेरी डिस्टर्ब, इससे दादी माँ बहुत डिस्टर्ब हुई, उनको बहुत दुख लगा। टू हर, उनके लिए म्यूजिक जो है हैड लेफ्ट एसोसिएशन, लेफ्ट मीन्स इनडिसेंट पर्सन, जो लोग अच्छे ना हो, जिनका सोसाइटी में कोई भी रिस्पेक्ट जिनकी ना हो। दादी माँ को ऐसा लगता था कि ये जो म्यूज़िक जो है वो बुरे लोगों के लिए है, अच्छे लोगों के लिए नहीं है। इट वॉज द मोनोपोली ऑफ हार्लॉट्स, हार्लॉट्स मीन्स वो औरतें जिनकी समाज में बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं होती है, जिनको एक रिस्पेक्ट की नज़र से देखा नहीं जाता है, दैट इज़ कॉल्ड हार्लॉट्स। एंड बैगर्स, ये म्यूज़िक जो है वो तो मेन मोनोपोली है हार्लॉट्स, बुरी औरतों की और भिखारियों की। एंड नॉट मेड फॉर जेंटल फोक, पीपल ऑफ नोबल बर्थ, जेंटल फोक मीन्स सभ्य लोग, अच्छे लोग जिनकी बहुत रिस्पेक्ट हो, जो लोग अच्छे होते हैं उनके लिए म्यूज़िक काम का नहीं है, हमारे लिए म्यूज़िक अच्छा नहीं है, वो तो बुरे लोग बेगर्स की ही मोनोपोली हैं। तो आज के जैसे नहीं था पहले, है ना, तो म्यूज़िक को दादी माँ जो है बिल्कुल ही खराब समझते थे। शी सेड नथिंग, उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, बट हर साइलेंस मीन डिसअप्रूवल, लेकिन उनकी साइलेंस ने मुझे बता दिया कि दादी माँ म्यूज़िक के लिए एग्री नहीं थी। उन्होंने मुझे कुछ बोला नहीं, लेकिन उनके शांति चुप्पी से ही मैं सब कुछ समझ गया। शी रेयरली टॉक टू मी आफ्टर दैट, इसके बाद हमारी बातचीत जो है वो बहुत कम हो गई मेरी और दादी की। व्हेन आई वेंट अप टू द यूनिवर्सिटी, जब मैं पढ़ने के लिए यूनिवर्सिटी में गया, आई वॉज गिवन अ रूम ऑफ माई ओन, अब जो है वहाँ पर मुझे स्टडी के लिए एक अलग रूम दिया गया, क्योंकि अब मैं हॉस्टल में चला गया था। द कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप वॉज स्नैप,
स्नैप्ड मतलब कम्प्लीटली ब्रेक डाउन। अब हमारी फ्रेंडशिप के बीच में, दादी के बीच में जो एक कॉमन लिंक था वो भी बिल्कुल टूट चुका था, क्योंकि हमारी पहले हम साथ में रहते थे, बात भी करते थे, भले ही कम बात करते थे लेकिन बात हमारे बीच में होती थी। लेकिन अब क्या हुआ, अब मैं यूनिवर्सिटी आ चुका था और मुझे यहाँ पर एक अलग से रूम मिला था, इसलिए हमारी फ्रेंडशिप में जो कॉमन लिंक था वो स्नैप हो गया, वो टूट गया। माई ग्रैंड मदर एक्सेप्टेड हर सेल्युलेशन। सेल्युलेशन मीन्स द स्टेट ऑफ बीइंग प्राइवेट एंड अवे फ्रॉम पीपल। सेल्युलेशन मीन्स कि एक्सेप्ट कर लेना। किस चीज़ को एक्सेप्ट करना है? अपनी अकेलेपन को। सेल्युलेशन मीन्स लोनलीनेस, अकेलापन। दादी माँ ने अपने अकेलेपन को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया विद रेजिग्नेशन। रेजिग्नेशन मीन्स दादी माँ ने जो है उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया कि अब उनको अकेले ही रहना पड़ेगा बिना अपने ग्रैंडसन के। द ग्रैंड मदर एक्सेप्टेड अ लोनली लाइफ एज ही एक्सेप्टेड द सेपरेशन फ्रॉम हर ग्रैंडसन विदाउट ऑब्जेक्शन। तो बिना किसी ऑब्जेक्शन के उन्होंने मेरा और दादी माँ का जो सेपरेशन हुआ, जो हम अलग हो गए, उसको स्वीकार कर लिया, उसको एक्सेप्ट कर लिया। शी रेयरली लेफ्ट हर स्पिनिंग व्हील। अब वो क्या करती थी? टू टॉक टू एनीवन। हमेशा ही अपने चरखे पे बैठी रहती थी, स्पिनिंग व्हील। अ हाउस होल्ड मशीन विद अ व्हील अटैच्ड टू इट फॉर स्पिनिंग यार्न, बुनने के लिए हमेशा। जैसे अपने कॉटन से जो है कॉटन थ्रेड बनाए जाते हैं, है ना, चरखे से, जो गांधी जी यूज़ करते थे, दादी माँ भी अब क्या है, हमेशा चरखे पे अपना काम करती रहती थी। वो कभी भी किसी से बहुत ज़्यादा बातें करती नहीं थी। टू टॉक टू एनीवन। फ्रॉम सनराइज टू सनसेट शी सैट बाय हर व्हील स्पाइनिंग एंड रिसाइटिंग प्रेयर्स। सुबह से शाम तक जो है वो हमेशा अपने व्हील, स्पिनिंग व्हील पे बैठी रहती थी, चरखे पे बैठी रहती थी और हमेशा अपना काम करती रहती थी और प्रेयर्स जो है वो रिसाइट करती रहती थी। वो किसी से बात नहीं करती थी। ओनली इन द आफ्टरनून, सिर्फ दोपहर के टाइम कुछ समय के लिए जब वो खाना खाती थी, शी रिलैक्स्ड फॉर अ व्हाइल टू फीड द स्पैरोज। और खाना किसको खिलाती थी? स्पैरोज को। कहाँ पर? वरांडा में, कोर्टयार्ड में। सिर्फ तभी वो थोड़ी देर के लिए रिलैक्स होती थी खाने के लिए और चिड़ियों को खाना खिलाने के लिए। अदरवाइज वो पूरा दिन जो है वो चरखे पे ही अपना काम करती रहती थी और अपनी प्रेयर्स जो है वो रिसाइट करती रहती थी। व्हाइल शी सैट इन द वरांडा ब्रेकिंग द ब्रेड इनटू द लिटिल बिट्स, हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स कलेक्टेड राउंड हर क्रिएटिंग अ वेरिटेबल बेडलम ऑफ चिरपिंग। वेरिटेबल बेडलम क्या होता है? द नॉइस ऑफ स्मॉल बर्ड्स के बहुत ज़्यादा चहचहाना, शोर करना। जब दादी माँ जो है वरांडा में बैठती थी और वो रोटी को, चपाती को, ब्रेड को जो है छोटे इंटू लिटिल बिट्स छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ती थी चिड़ियों को खाने के लिए। हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स, बहुत हंड्रेड्स की तादाद में छोटे छोटे बर्ड्स जो हैं वहाँ पर कलेक्ट हो जाते थे, इकट्ठे हो जाते थे और वो चहचहाना, शोर करना शुरू कर देते थे। वेरिटेबल बेडलम, चहचहाना पक्षियों का बहुत तेज़ आवाज़ में। सम केम एंड पर्स्ट ऑन हर लेग्स। पर्स्ट मीन्स अ लाइट और रेस्ट ऑन समथिंग। तो यहाँ पर कहाँ पर कुछ बर्ड्स जो हैं उनके पैरों पे बैठ जाते थे, अदर्स ऑन हर शोल्डर, कुछ बर्ड्स जो हैं, कुछ स्पैरोज जो हैं उनके शोल्डर्स पर बैठ जाते थे। सम इवन सेट ऑन हर हेड, कुछ चिड़ियाँ तो ऐसी थी जो उनके सर पर भी बैठ जाती थी। किसके? ग्रैंड मदर के। शी स्माइल बट नेवर शूड। शूड मतलब मेक अ पर्सन और एनिमल गो अवे बाई शाउटिंग और सेइंग शू। जब हम स्पेशली बर्ड्स को, है ना, कहीं से भगाना होता है तो हम एक आवाज़ निकालते हैं, शू करके बोलते हैं। दादी माँ जो है वो हंसती थी लेकिन उन्होंने कभी भी वो लिटिल बिट बर्ड्स जो थे उनको दूर भगाया नहीं था। वो भी जो कंपनी थी बर्ड्स के साथ, दादी माँ की जो कंपनी थी उसको इंजॉय करती थी दादी माँ जो है। डैम अवे, उन्होंने कभी भी जो है वो बर्ड्स को वहाँ से हटाया नहीं था, भगाया नहीं था।
इट यूज टू बी द हैप्पीएस्ट हाफ आवर ऑफ द डे फॉर हर। ये जो आधा घंटा था, हाफ एन आवर था, ये दादी माँ के पूरे दिन के रूटीन में सबसे ज़्यादा खुशी भरा टाइम होता था, जो उन्हें बहुत ज़्यादा सुकून देता था। सो स्टूडेंट, हेयर आवर फर्स्ट पार्ट ऑफ चैप्टर 1 इज डन। वी विल डू नेक्स्ट पार्ट इन नेक्स्ट लेसन, इन नेक्स्ट लेक्चर। सो आई होप यू विल अंडरस्टूड इट। प्लीज डाउनलोड द नोटबुक्स, टेक्स्ट बुक्स फ्रॉम NCERT वेबसाइट। ओके स्टूडेंट्स, वी विल मीट सून। थैंक यू।